अगर आपके मोबाइल पर यह हेडफोन वाला आइकन आ गया है, स्पीकर से कोई आवाज़ नहीं आ रहा, तो फिक्र मत करें। आज इस वीडियो में इस मसले का आसान हल बताने वाले हैं। हम 2 तरीक़ों से इसे ठीक करने की कोशिश करेंगे। नंबर 1, अपने मोबाइल का जो एंट्री वाला जगह है उसे टिश्यू से या किसी कपड़े से साफ़ करें। मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। नंबर 2, ये बहुत आसान है। आप अपने मोबाइल से स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करें और वॉल्यूम बटन पर प्रेस करें। जब आप रिकॉर्डिंग ऑन करेंगे और वॉल्यूम बटन पर प्रेस करेंगे तो ये ऑप्शन खुद ब खुद चला जाएगा। अगर आपका मसला हल हो चुका हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय।